हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और कल जो हमारी क्लासेस हुई थी, आप लोगों को मैंने अनाउंस किया था कि जो हमारे आने वाली क्लासेस होगी वो आपको मैं अपने बेसिक स्टार्ट करूँगा। पहला मेरा जो चैप्टर होगा वो हमारा HBSE होगा। तो चले हम लोग डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ज़्यादा ड्यूरेशन की क्लासेस नहीं होगी हमारी। तो आज हमें लास्ट स्टार्ट करते हैं कि HBSE का बेसिक इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं कि हम HBSE से पहले हमें क्या चीज़ होनी चाहिए, हमारे पास कौन सी नॉलेज होना चाहिए। तो अगर जो मैकेनिकल से जिसने डिप्लोमा या बीटेक जो इसने कर रखा होगा, तो अगर उसको HBSE फील्ड में आना है तो हमारे आई थिंक से लगता है बीटेक वगैरह में थर्ड या फोर्थ सेमेस्टर में हमारा HMT एक सब्जेक्ट आता है, जिसको हम बोलते हैं हीट मास एंड ट्रांसफर। ठीक है ना। तो सबसे पहले हमें थोड़ा सा बेसिक जो है आपको HMT की नॉलेज रहना चाहिए। HMT में जो पार्ट्स आते हैं, जैसे कि आपको उसके मेथड्स जो पार्ट्स मोड्स ऑफ हीट्स आते हैं, जैसे कि हुआ कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन, तो उसके बारे में भी हमें नॉलेज होना चाहिए। सेकेंड थिंग, उसके पहले हमारे पास आप लोगों ने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा कि लेटेंट हीट एंड सेंसेबल हीट। उसकी सारी प्रोसेस के बाद हम जो डिफाइन करेंगे, उसके बाद से हम आप लोगों को बताएंगे कि आपको मतलब स्टेप वाइज विथ एग्जाम्पल एक्सप्लेनेशन के साथ आपको स्टेप वाइज बताते जाएंगे। सारी कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद से हम HBC का इंट्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे। तो चले हमारे आते हैं, हमारे HMT पे आते हैं। तो HMT से पहले हम जानते हैं कि लेटेंट हीट क्या होता है। ठीक है ना। लेटेंट हीट जो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप लोग को जानना, क्योंकि आप बहुत सारे बच्चे आते हैं, डिफिनेशन पढ़ लेते हैं, समझ में नहीं आता है क्या है। तो उस चीज़ों को मैं एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ कि लेटेंट हीट होता क्या है। जो लेटेंट हीट्स होते हैं वो एक्चुअली क्या है कि मतलब वो मतलब आपको सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करता है या सॉलिड को वेपर में कन्वर्ट करता है। अब उसका कंसेप्ट क्या होता है कि विदाउट चेंजिंग द टेम्परेचर्स। समझ गए ना। तो ये जो लेटेंसीज होते हैं, तो इसका कंसेप्ट ये होता है कि किसी भी सॉलिड पार्ट्स को, यानी किसी भी सॉलिड सब्सटेंस को वो लिक्विड में कन्वर्ट करता है टू वेपर्स। ठीक है ना। सेकेंड थिंग्स आता है सेंसेबल हीट्स। सेंसेबल हीट्स में क्या होता है कि जैसे कि मैं आप लोग को एग्जांपल देता हूँ कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हम, जैसे कि वो कोल्ड स्टेज में है, अगर हम उसको हीटअप देते हैं तो क्या होता है कि वो उसका टेम्परेचर हाई होता है। ठीक है ना। तो जो टेम्परेचर हाई होता है उसको ही हम सेंसेबल हीट्स बोलते हैं। ठीक है। ये टू थिंग्स थी, जो लेटेंट एंड सेंसेबिलिटी, छोटी छोटी सी पॉइंट्स है। इसके लिए अगर आप लोग को ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज लेना है तो हम इस लेटेंट हीट्स एंड सेंसेबल हीट्स पे क्लास बना दूंगा दूसरा। लेकिन मेरा जो फर्स्ट जो चीज़ है, मैं उस पर आता हूँ कि मोड्स ऑफ हीट, मतलब मोड्स ऑफ हीट्स क्या होता है। मोड्स ऑफ हीट जो होता है, फर्स्ट आता है कंडक्शंस, कन्वेक्शंस एंड थर्ड आता है रेडिएशंस। ठीक है ना। तो जो रेडिएशंस आते हैं हमारे, तो हम कंडक्शन को डिवाइन करते हैं कि कंडक्शन होता क्या है। ठीक है। तो देखिए, मैं एग्जांपल में डायरेक्ट जाता हूं कि जो कंडक्शन, जैसे कि आप लोग को कंडक्शन में क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जब आप HBSE में जाओगे तो सबसे पहले आपको वहां पे जरूरत होगी हीट लोड कैलकुलेशन। जैसे कि कोई बिल्डिंग है, आप इंजीनियर है, तो कि कोई बिल्डिंग बन रही है, तो उसमें आपको जाना है, आपको कैलकुलेट करना है कि वहां पे कितने टन की AC की रिक्वायरमेंट है। ठीक है। तो TR को फाइंड करने के लिए, यानी कि टन को फाइंड आउट करने के लिए, सबसे पहले हमें क्या होता है कि जाना होता है कि उसकी क्या क्या प्रोसेसेस होगी, कौन कौन से कंसेप्ट होंगे, क्या होंगे उसमें, इन्फिल्ट्रेशन क्या होगा, विंडोज क्या होगा, एप्लियंस, सारी चीज़ें, मतलब हीट जो, मतलब आप लोग को हीट लोड कैलकुलेशन का जो एक क्लासेस में बनाऊंगा। लेकिन अभी मैं थोड़ा सा आप लोग को एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, बता रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ आएगी इसके अंदर में। ठीक है। तो कंडक्शन का मतलब होता है कि जैसे कि एक रूम है, और रूम जैसे कि आप लोगों ने सनलाइट देखा है। ठीक है। तो रूम है, तो आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे कि मॉर्निंग में टाइम में क्या हुआ कि जैसे हीट आती है, तो हीट आती है मॉर्निंग, जैसे 6 o'clock टू 11 o'clock, 10 o'clock, जैसे समर के, जैसे मंथ ऑफ जुलाई और अप्रैल, या जुलाई अगस्त सितंबर में जो टेम्परेचर्स होती है, वो जो रूम टेम्परेचर, तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो सन आती है, तो कुछ मतलब जो सन आती है, क्या होती है कि हीटअप्स आउटसाइड, मतलब आउटसाइड में हीट होता है। उससे क्या होता है कि हमारी जो वाल जो होती है, जो मतलब बिल्डिंग का जो वॉल्स होता है, उसमें क्या होता है कि वो जो हीटअप्स आती है तो हम हमारे तक नहीं पहुंच पाती है। ठीक है ना। वो कहाँ होती है कि मतलब वो वाल तक ही मतलब जाता है, और अंदर में हम फील, मतलब हॉट फील नहीं करते हैं जब हम रूम के अंदर में होते हैं। जैसे कि नॉर्मल हमारा जो टेम्परेचर होता है रूम का टेम्परेचर, वो 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है। ठीक है ना। तो उसमें क्या होता है कि सबसे मतलब जो हीटअप्स होती है आउटसाइड में, तो एक्चुअली वहां तक पहुंचने के लिए, वाल को टच करने के लिए जो कंडीशंस क्रिएट्स होती है, जो चीज होती है, जो क्रियाज होती हैं, जो सारी चीजें होती हैं, उस चीजों को हम कंडक्शन कहते हैं। अब हमारा आता है कि कन्वेक्शन। लेकिन कंडक्शन से पहले हम आपको मतलब कन्वेक्शन से पहले आपको कंडक्शन के को डिफाइन कराता हूं कि किसी भी पॉइंट को अगर आप लोग पढ़ने जाओ, ठीक है ना,
तो सबसे पहले क्या है ना कि उसको मतलब सोचो उस पॉइंट पे, जैसे कि हम कंडक्शन जा रहे हैं, ठीक है ना। तो कंडक्शन के थ्रू हमारे साथ बहुत सारा ऐसा चीज है कि उसके मतलब बहुत सारी चीज क्रिएट हो रहा है हमारे माइंड में, ठीक है। कंडक्शन है, ठीक है, एक होता है कंडक्टर भी होता है, ठीक है। तो कंडक्टर क्या होता है, फिर कंडक्टर का यूज क्या होता है, ठीक है ना। तो हम इलेक्ट्रिकल में कंडक्टर यूज करते हैं, तो फिर कंडक्टर का यूज क्या होता है, कंडक्टर का यूज होता है कि हम इलेक्ट्रिसिटी को क्या करते हैं कि फ्लो करते हैं, है कि नहीं है। तो वो क्या वहां पे क्या काम करता है कि इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो कर, कंडक्टर का क्या है, तो वो चीज आपको कंसेप्ट है कि कंडक्टर यानी TOR को डिफरेंट करते हैं यहाँ पे, टेंशन, कंडक्शन, TI1, यहाँ पे डिफरेंस क्या है। तो अगर आप कंडक्टर से इसको ऐड करते हो तो आप क्या होगा कि वहां पे कहीं ना कहीं आपको कि थोड़ी सी जो है ना इसका जो मतलब डिफिनेशन आपको मिल जाएगा कि मतलब आखिर हम क्या मतलब इसके बारे में हम क्या करने जा रहे हैं। जब आप इसके बारे में सोच लोगे कि हाँ हो सकता है कि कंडक्टर, मैंने पढ़ा था यहाँ पे कंडक्शन की कंसेप्ट आ रही है, तो कहीं ना कहीं उसकी जो 30% जो पार्ट्स होगी वो कंडक्टर से रिलेटेड होगी, ठीक है ना। तो आप कंडक्टर को देखो, डिफिनेशन उसकी क्या होती है और कंडक्शन की डिफिनेशन क्या होती है। मतलब ये दोनों एक तरह की होते हैं, लेकिन इसमें कितना मतलब 70-30 का डिफरेंस होते हैं, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है कि ये दूसरी पार्ट्स आ गई, मतलब ये हिट्स के पार्ट आ गए, वो इलेक्ट्रिसिटी के पार्ट आ गई, ठीक है ना। तो अब मैं आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किसी भी डिफिनेशन को पढ़ने के लिए, किसी भी पॉइंट को पढ़ने के लिए सबसे पहले अगर कोई भी मेन टॉपिक्स आता है कि उस पॉइंट पे आप कंसर्न करो कि आखिर ये चीज होता क्या है, क्यों, मतलब ऐसे, मतलब इसका जो कंडक्शन है तो फिर क्यों है कि नहीं है, कैसे है, किस तरह, मतलब उस पर जब आप कंसर्न करोगे कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड जो टेक्निकल्स जो वर्ड्स हैं एक दूसरे से कहीं ना कहीं जो है वो कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। अब हम आते हैं कन्वेक्शन पे। कन्वेक्शन में मतलब कि आप लोगों को कंफ्यूज, बहुत सारे डेफिनेशन पढ़े होंगे और डेफिनेशन समझ में आता नहीं है कि नहीं। चलो थोड़ा सा लिटिल बिट डिफिकल्ट होता है, लेकिन हम एग्जांपल के थ्रू जाते हैं, क्योंकि इसलिए मैं इस चीज को बता रहा हूँ HVAC पहले, क्योंकि HVAC स्टार्ट करने से पहले ये चीज बहुत ही ज्यादा आप लोग को जरूरत है, ठीक है ना। तो अब मैं आता हूं कन्वेक्शन पे। कन्वेक्शन क्या होता है, जैसे कि किसी भी, जैसे कि आपने देखा होगा कि अभी जो डे का जो टेम्परेचर्स होते हैं वो सबसे ज्यादा हाई कब होता है, आपको 12 to 30, मतलब जो डे का जो टेम्परेचर होता है सबसे ज्यादा हाई होता है 2 to 3, मतलब जो लंच के टाइम पे जो टाइमिंग्स होती है सबसे ज्यादा मतलब आउटसाइड टेम्परेचर होता है और इनसाइड भी टेम्परेचर होता है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि 12-1 बजे जैसे भी होता है, जैसे कि मई जून के मंथ में, तो हम अंदर से बिल्कुल मतलब हॉट फील करने लगते हैं कि मुझे लग रहा है कि मतलब गर्मी हो रही है, इस टाइप की फीलिंग्स हो रही है, ठीक है ना। तो उस टाइप से जो है जो हम मतलब क्या होता है, फिजिकली वो कनेक्ट होता है हीट हमसे, ठीक है ना। जिस टाइम कुछ लोग क्या है कि जिसके घर में AC एयर कंडीशन चला लेते हैं, जिनके घर में कूलर्स है वो कूलर यूज कर लेते हैं, तो ये सब सारी चीज होता है। तो जहां फिजिकली जो चीज हमसे कनेक्ट हो रहा है फिजिकली, यानी हम फील कर रहे हैं, उस चीज के ही कन्वेक्शन कहते हैं। आप लोग को कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा, ठीक है ना। ये कन्वेक्शन क्या होता है कि जहां पे फिजिकली कनेक्ट की बात आ जाए तो आप समझो कि वो क्या है, कन्वेक्शन है, ठीक है ना। सेकेंड से अब थर्ड आता है हमारा रेडिएशन। रेडिएशन क्या है, रेडिएशन हमारे बॉडी से खुद रिलीज होती है, ठीक है। ये कोई बड़ा कोई चीज, कोई मेजर चीज है या नहीं। रेडिएशन क्या है, जो कि हमारी बॉडी से रिलीज होती है। आपने देखा होगा कि कोई कोल्ड प्लेसेस है, ठीक है, एक छोटी सी रूम है, मैं एग्जांपल आप लोगों को देता हूं, 15-20 बंदे के एक रूम में डाल दो लाके, ठीक है। अगर आप सिंगल हो और 15-20 बंदे एक रूम में आ गए, आपको मतलब रियलाइज हो जाएगा कि उसका टेम्परेचर कितना ज्यादा डिफरेंस आ रहा है उस रूम का कंपेयर टू सिंगल पर्सन, ठीक है ना। तो ये 3 कंसेप्ट जो मैंने आपको बताई है कि कंडक्शन क्या होता है, कन्वेक्शन क्या होते हैं एंड रेडिएशन क्या होते हैं, ये आपको HVAC स्टार्ट करने से पहले सबसे ज्यादा जरूरी है कि इसको समझ लेना। उसके बाद से जो छोटी पॉइंट्स आती है वो हमारा आता है, क्या आता है, वो लेटेंस एंड सेंसेबिलिटी, ठीक है ना। ये आपको HMT में मिल जाएगा, 3rd या 4th सेमेस्टर में आप पढ़े होंगे, आप रिवाइज भी कर सकते हैं कि ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। अब हम आते हैं कि HMT की हमारी कंसेप्ट क्लियर हो गई, ठीक है, लेटेंट हिट्स की हमारी कंसेप्ट क्लियर हो गई। अब हम आते हैं कि HVAC होता क्या है, ठीक है ना। आप जाएंगे कि बहुत सारे बंदे आज परेशान है, सब लोग जाना चाहते हैं कि ठीक है हम HVAC करने जा रहे हैं, SBC में हम ज्वाइन करने जा रहे हैं, ठीक है, हमें चाहिए नॉलेज। तो आप किसी भी इंटरव्यूअर के पास जाते हैं, ठीक है, तो जैसे आप उसके फ्रंट में बैठते हैं, तो देखिए हम तो, मैं तो जिससे कि चीज बता रहा हूँ कि सबसे पहले आपसे पूछ देगा कि फुल फॉर्म होता क्या है HVAC का। तो सारे लोग तो क्या है कि डीपली इंटरनली पढ़ के जाते हैं, लेकिन HBC पढ़ के चले गए, लेकिन HBC के बारे में उन्होंने देखा कि मतलब HBC का फुल फॉर्म्स क्या होते हैं। तो हम उस चीज़ों के स्टार्ट उसके फुल फॉर्म से, इनिशियल स्टेज से स्टार्ट करते हैं, और उसके बाद से हम मेरा सबसे पहला जो टॉपिक्स होगा रेफ्रिजरेशन साइकिल। रेफ्रिजरेशन साइकिल में कौन कौन सी चीज आता है, क्या क्या आता है, उस हिसाब से हम उस चीज को डील करेंगे, हम डिफाइन करेंगे विथ एग्जांपल। और आपकी जो है सारी चीज रेफ्रिजरेशन साइकिल जब कंप्लीट होगी तो उसके बाद से मैं आपको जितनी भी ट्रबल शूटिंग्स आती हैं,
जैसे कि आपको मतलब जो भी स्टेप वाइज कंप्रेशर हुआ, कंडेंसर हुआ, एक्सपेंशन वाल हुआ, एवोपरेटर्स हुए, है ना, सुपर हीटिंग्स में क्या आता है, सब कूलिंग्स में क्या आता है, ये जितनी भी चीज़ें मैं आपको इस सब चीज़ों को मैं डिफाइन करके बताऊंगा कि क्या है, नहीं है, किस तरीका का है, ठीक है ना। तो चलें हम आते हैं HVAC पे। HVAC का जो फुल फॉर्म्स होता है वो होता है हीट वेंटिलेशंस एयर कंडीशंस, हीट वेंटिलेशंस एयर कंडीशंस। आगे बात समझ में, इसका तो फुल फॉर्म होता है। अब हम आते हैं कि भाई हम HVAC क्यों ज्वाइन करने जा रहे हैं, ठीक है ना। और देखो HVAC में लगाते हैं तो एक्चुअली HVAC एक छोटा फील्ड नहीं है, बहुत बड़ा फील्ड है। तो मैं तो सबको सजेस्ट करता हूँ, जो भी लड़का मैकेनिकल इंजीनियरिंग किया हुआ है या टेक्नीशियंस है या फोरमैन है या सुपरवाइजर है, तो मैं कहता हूँ कि आपको अगर इंटरेस्टेड हो HVAC में आने के लिए, जो HVAC बहुत अच्छी फील्ड है, बहुत ही अच्छी पैकेज मिलती है ना। और अगर आपके पास नॉलेज है, बहुत इंटरेस्टेड फील्ड है ना, तो आप इसमें आ सकते हो। लेकिन अगर इसमें फील्ड में स्मार्ट बनना है ना, तो आपको इनिशियल स्टेज से जाना पड़ेगा। तो मैं कहता हूं कि आपको HVAC में आने के लिए, जिससे कि HVAC में आएंगे थोड़ी सी आपको बेसिक नॉलेज मिलेगी, उसके बाद से आपको चिलर पे लेके चले जाएंगे, कूलिंग टैंक्स पे लेके चले जाएंगे, एयर हैंडलिंग यूनिट पे लेके चले जाएंगे, फैन कॉइल यूनिट्स पे लेके चले जाएंगे। नहीं, उससे पहले हमें क्या होता है कि छोटा यूनिट पे हमें कंसेप्ट क्लियर करना है। और छोटा यूनिट पे कंसेप्ट करने के लिए आपको सबसे पहले जानना होगा कि रेफ्रिजरेशन साइकिल्स क्या होते हैं, ठीक है ना। तो रेफ्रिजरेशन साइकिल के बारे में मैं आपको बताता हूं कि जो रेफ्रिजरेशन साइकिल है, ठीक है ना, तो हाँ, रेफ्रिजरेशन साइकिल में स्टेप वाइज हम आते हैं कि जैसे कंप्रेशर आता है, ठीक है। तो कंप्रेशर जैसे कि पूछेगा, किसी भी आप इंटरव्यूअर के पास जाएंगे, चाहे किसी भी जगह जाते हैं, आपसे क्वेश्चंस होगी कि भाई रेफ्रिजरेशन साइकिल क्या होता है, आप मुझे बता दो, डिफाइन करो, ठीक है ना, और सीरीज वाइज डिफाइन करो। देखो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि अगर इंटरव्यूअर को आपको फंसाना है और आपने रट्टाफिकेशन मार के गया है, आपने उस पर सोचा नहीं है, कंसेप्ट आपकी क्लियर नहीं है, आपको इंटरव्यूअर फंसा देगा। आपको एक पेपर देगा, पेन देगा, बोलेगा कि ठीक है ऐसा करो कि आप इस पे फिगर ड्रॉ करो और मुझे स्टेप वाइज सीरीज वाइज समझाओ कि किस तरीका का होता है। तो देखो हम सीरीज वाइज लेके चलते हैं, इसलिए मैं आप लोग बता रहा हूं कि मैं सीरीज वाइज बताने जा रहा हूं, ताकि आप लोग को सीरीज वाइज कंसेप्ट क्लियर होगी कि हम किस सबसे पहले हम क्या करेंगे। तो सबसे पहले रेफ्रिजरेशन साइकिल में क्या होता है, वो होता है हमारा कंप्रेशर, ठीक है। उसके बाद से क्या होता है, कंप्रेशर के बाद से क्या होता है हमारा आता है कंडेंसर। कंडेंसर के बाद से हमारा क्या होता है, हमारा एक्सपेंशन वाल आता है, और एक्सपेंशन वाल के बाद से क्या होता है, हमारा इवेपोरेटर्स आता है, ठीक है ना। तो अब मैं डिफाइन करता हूं कि ये रेफ्रिजरेशन साइकिल क्या होता है, ठीक है। और स्टेप वाइज, जैसे कि कंप्रेशर हुआ, आप लोगों को पता है कि कंप्रेशर का क्या काम होता है, कि कंप्रेशर काम होता है कि रेफ्रिजरेंट को क्या करता है कि कंप्रेस करता है एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ कंडेंसर एंड एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द एवोपरेटर्स, एज पर द कैपेसिटी ऑफ एयर कंडीशंस, ओके। तो इस चीजों को मतलब कंप्रेस करते हैं रेफ्रिजरेट। अब मैं बहुत सारे बच्चे हैं जो कि आज जैसे टेक्नीशियन लेवल के बंदे हैं, चाहे कुछ भी बंदे बेचारे वो टेक्निकल्स नहीं पढ़े हैं, तो रेफ्रिजरेशन उन लोगों को समझ में नहीं आती है। तो मैं आपको बता दूं, गैस जिसको आप लोग AC वगैरह में डालते होंगे, R22 गैस हुआ, R32 गैस हुआ, ठीक है, R410 गैसेज हुए, आपको जो R134 गैसेज हुए, तो ये जितनी सारी चीज गैसेज हैं, R12 हुए, अभी 12 तो बंद हो गए हैं, ठीक है ना। तो ये जितनी भी सारी गैसेज हैं, तो हम देखिए सबसे पहले कि किसी भी यूनिट्स पे अगर आप जाते हैं तो वहां पे देखना है कि कौन सी मतलब कंप्रेसर में कौन सी गैसेज है। ये नहीं कि हमारा R22 का जो कंप्रेसर है हमने R410 डालकर रख दिया उसको, ठीक है। तो वहां पे कहीं ना कहीं मसला। लेकिन एक चीज मैं बताता हूं कि आप लोग को इसके सब्स्टिट्यूट्स के बारे में भी बताऊंगा कि अगर हमारे पास R22 अवेलेबल नहीं है और R22 का कंप्रेसर है, तो R22 के जगह पे हम कौन सी चीज यूज करेंगे, ठीक है ना। समझ में आ गई ना आप लोगों को। तो देखिए कंप्रेसर का मैं बता दिया कि देखिए कंप्रेसर का काम क्या होता है कि वो रिफ्रिजरेंट को कंप्रेस करता है और कहां भेजता है, कम कंडेंसर को भेजता है, ठीक है ना। अब देखें जो कंप्रेसर के साथ में जो रिफ्रिजरेंट आता है, हाई प्रेशर विथ हाई टेम्परेचर, यानी कि जो उसका जो फॉर्म्स होते हैं वो वेपर फॉर्म में होते हैं, जो रिफ्रिजरेंट होते हैं वो बिल्कुल वेपर फॉर्म में होते हैं विथ हाई टेम्परेचर्स, विथ हाई कंप्रेशन, यानी मतलब कंप्रेशन मत होता, हाई प्रेशर विथ हाई टेम्परेचर्स, ठीक है ना। जब कंडेंसर का आते हैं तो कंडेंसर का क्या काम होता है, कंडेंसर का काम ये होता है कि उसके हीट को क्या करता है, वो रिजेक्ट करता है, ठीक है ना। हीट को रिजेक्ट करता है, उसको क्या करता है, लिक्विड में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना। जब लिक्विड में कन्वर्ट करता है उसके बाद से हीट मतलब हीट को रिजेक्ट कर दिया, उसने क्या हुआ कि आप लोग को क्वेश्चन में बताता हूं, ये बहुत अच्छी चीज पॉइंट्स है कि एक पॉइंट्स आता है सब कूलिंग। और सब कूलिंग क्या होता है कि हमने तो याद कर लिया कंप्रेसर, एक्सपेंशन, कंडेंसर, एक्सपेंस, सारी चीज याद कर लिया, लेकिन पॉइंट भी जो है होता है वो आपको इंटरव्यूअर वहां पे क्वेश्चन करेगा कि बेटा सब कूलिंग्स क्या होते हैं। देखिए तो जो कंप्रेशर, जो कंडेंसर के बाद जो होता है ना, हमारे पास एक सब कूलिंग्स होते हैं,
ठीक है ना। तो हम सब कूलिंग का यूज क्यों करते हैं कंप्रेसर के बाद में? हम रेफ्रिजरेशन साइकिल में एक दो पॉइंट्स आते हैं, सब कूलिंग एंड सुपर हीटिंग्स, ठीक है ना। तो सब कूलिंग का यूज हम इसलिए करते हैं, क्यों? क्योंकि अगर मतलब जैसे कि हमारा कंडेंसर ने मतलब कंडेंसर का काम क्या था कि रेफ्रिजरेंट के हीट को रिजेक्ट कर दिया, और उसने क्या किया कि जो रेफ्रिजरेंट को मतलब गैस फॉर्म में था, वेपर फॉर्म में था, उसको लिक्विड में कन्वर्ट किया। तो सब कूलिंग को हम इसलिए यूज करते हैं कि अगर इन केस कई कंडेंसर में थोड़ी सी भी अगर वेपर फॉर्म में अगर रेफ्रिजरेंट है, तो वह सब कूलिंग में आएगा तो क्या होगा, वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सब कूलिंग हम इसलिए यूज करते हैं कि अगर थोड़ा सा भी मतलब माइनर सी मेजर में मतलब इसी में है, तो उसमें क्या होता है कि वो क्या करेगा, रेफ्रिजरेशन को वो आपको मतलब लिक्विड में कन्वर्ट कर देगा। अब क्या करेगा, जो आपको सब कूलिंग्स होगा वो आपको एक्सपेंशन वाल्व को सेंड करेगा, ठीक है ना। एक्सपेंशन वाल्व का क्या काम होता है कि वो हाई टेम्परेचर प्रेशर को क्या करता है, कंट्रोल करता है, ठीक है। और एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ इवोपरेटर, जिसको हम जैसे कि दूसरे लैंग्वेज में बोल सकते हैं कूलिंग क्वाइल्स। जैसे कि आप जाएंगे फोरमैन सुपरवाइजर जो जिसके पास टेक्निकल के मतलब जो काम करते हैं बंदे, आप अक्सर जो गल्फ वगैरह में जाएंगे तो वहां पे लोग बोलते हैं कूलिंग क्वाइल, ठीक है ना। तो अब क्या है कि एक्सपेंशन वाल जो है वहां पे एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ इवोपरेटर वो बिल्कुल लो प्रेशर लो टेम्परेचर के साथ वो कहां करेगा, रिफ्रिजरेंट को सेंड करेगा इवोपरेटर को, ठीक है ना। इवोपरेटर का काम क्या होता है कि जो अब आएगा लिक्विड हमारे बिल्कुल चिल्ड फॉर्म में आएगा, वो क्या करेगा, फिन्स को चिल्ड करेगा। जो फिन्स लगा होता है, आपने जो देखा होगा कि जो इवोपरेटर्स होते हैं, इवोपरेटर के अंदर जो मतलब आपने देखा होगा कि उसका जो मतलब डिस्टेंस होता है वो 7 जीरोज होते हैं। तो उस क्या होता है ना कि फैंस को हमारे से चिल एयर मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। वहां पे फैन लगी होती है, फैन के थ्रू हमें हवा मिलना शुरू हो जाता है। अब क्या होता है कि देखिए ये साइकिल की बात हुई थी। अब क्या है कि जो रेफ्रिजरेशन है वो साइकिल में मतलब साइकिल के फॉर्म में काम करता है, ठीक है ना। अब आप किसके बाद आता है कि मैं आप लोग को एक और पॉइंट बताया था कि सुपर हीटिंग्स क्या होते हैं, ठीक है ना। अब हम कहां लगाते हैं इसको सुपर हीटिंग को, तो इवोपरेटर के बाद में जो है ना रेफ्रिजरेशन जब साइकिल से मतलब साइकिल के फॉर्म में हम जा रहे हैं, तो कंप्रेसर के पहले हमारा एक सर्विस वाल्व होता है, उसके मतलब पहले जो होता है ना सुपर हीटिंग इसलिए हम लगाते हैं, क्यों? क्योंकि इवोपरेटर में जो रेफ्रिजरेशन है वो क्या है, वो लिक्विड के फॉर्म में है, ठीक है ना। अब लिक्विड के जो फॉर्म में जाता है तो हमें कंप्रेसर की, क्योंकि अगर इन केस अगर कंप्रेसर में थोड़ी सी भी कोई लिक्विड चला जाए तो कंप्रेसर का क्या होगा, खत्म हो जाएगा, खराब हो जाएगा, ठीक है ना। उसके पंप्स वगैरह सारे खराब हो जाएंगे। सो हम क्या करते हैं कि सुपर हीटिंग लगाते हैं। सुपर हीटिंग इसलिए लगाते हैं कि जब उसको लिक्विड के फॉर्म में जब उसको मिलता है तो सुपर हीट क्या करता है कि वो बिल्कुल उसको मतलब लिक्विड को क्या करता है कि उसको वेपर में कन्वर्ट कर देता है, और वेपर में कन्वर्ट करने के बाद से फिर क्या करता है कि कंप्रेसर को सेंड करता है, ठीक है। और कंप्रेसर को सेंड करने के बाद कंप्रेसर का वही फिर काम होता है कि वो पूरा फिर अगेन वो क्या करता है कि हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर के साथ वो क्या करता है, कंडेंसर को भेजता है। तो ये जो मैंने आप लोगों को बताया कि अभी आपको साइकिल मेरा कंप्लीट हुआ कि कंप्रेसर का क्या काम होता है, कंडेंसर का क्या काम होता है, और एक्सपेंशन वाल्व को क्या काम होता है, और एवोपरेटर यानी कूलिंग कॉइल का क्या काम होता है, ठीक है ना। ये चीज मैंने आप लोगों को सब चीज मतलब बताया। अब उसमें क्या होता है कि कंसेप्ट आते हैं, जैसे कि आपको इंटरव्यूअर पूछ देगा कि चल भाई ठीक है ये यूनिट जो है R22 का है, ठीक है, R32 का है। आप लोग याद रखना, कभी भी तुक्का मत मारना किसी भी जगह जाके, क्योंकि अगर R22 का कंप्रेसर है तो जो उसका कंडेंसर का जो प्रेशर होगा वो डिफरेंट होगा R32 रेफ्रिजरेशन से, ठीक है ना। आपको कंप्रेसर